मेरे रिटायरमेंट के बाद मुझे दिलचस्पी हुई कि मैं खेती बाड़ी का काम करूँ। खेती बाड़ी के साथ ही मैंने शुकर पालन का काम चुन लिया। एक शुकर के लिए सिर्फ 3,000 रुपये लगते हैं, जो कि साल भर में 12 से 15,000 रुपये तक के हो जाते हैं। इस तरह और इसके कई गुने बढ़ जाते हैं कि एक सुअर कम से कम 10 बच्चे देते हैं। 10 बच्चे का 10 या 30,000 तो बच्चे का दाम हो गया, और उसकी जो माँ है उसकी कीमत तो कम से कम 10-12 हज़ार होगी। इस तरह साल में 2 बार बच्चे देने से उसकी 2 गुनी कीमत हो जाती है, यानी कि 30 और 10 40,000, 40,000 से मिलाकर उसका 80,000 एक साल के अंदर हो जाता है। अगर आप 50 शुकर रख लेते हैं तो सोच सकते हैं इसकी आमदनी कितनी होगी, कीमत कितनी होगी। इसके खान पान के लिए सबसे सरल उपाय है कि होटलों से या हॉस्टलों से या मैरिज हॉल से जो वेस्ट निकलते हैं, खाने के पदार्थ जो बच जाते हैं, बस उनको अपनी गाड़ियों से ले आते हैं और उसको साफ सफाई करके शुकर को खिला देते हैं। वही सफिशिएंट हो जाता है। अगर इसकी पूर्ति दूसरों को नहीं हो पाती है तो उसके फॉर्मूला के अनुसार गेहूं के दर्रे, मकाई के दर्रे, धान के भूसे आदि मिलाकर भी इसका पालन कर सकते हैं। मैं इसका 2 तरफा उपाय किया। एक तो होटल वेस्ट आते ही हैं, उसे भोजन पदार्थ मिल जाते हैं। दूसरी जो मैं खेती करता हूँ, उस खेती से जो भी उपज आती है उस उपज को मैं शुकर को भी खिला देता हूँ, उसे बाजार नहीं भेजता। इस तरह मैंने एक प्रकार से कर लिया है कृषि चक्र, कि खेती से जो उपज होती है उसको जानवर को खिला देता है, और जानवर का जो बाय प्रोडक्ट होता है उसको खेती में लगा देता है, अर्थात इसके जो मल मूत्र होते हैं उसको खाद के रूप में जैविक कृषि प्रणाली में परिवर्तन कर देता। शुकर पालन करने से आप इनकम को हम कई गुना दूसरे फसलों की अपेक्षा बढ़ा सकते हैं, और कोई मार्केटिंग में समस्या नहीं होती है। तो दूसरे किसान जो भी हैं इस ज़िले में, इनसे भी सीखते भी हैं। हम लोग भी किसान को यहाँ पे सीखने के लिए भेजते हैं, देखने के लिए, और देख के किसान फिर उसको अपनाते हैं। किसानों के इनकम को बढ़ाने के लिए विभिन्न तरीक़ों को अपनाती है। उसमें एक ये करी है कि आज हम जहाँ पे खड़े हैं, प्रोफेसर जे सोरेंग, वो एक इनोवेटिव और प्रोग्रेसिव किसान हैं, जो कि शुकर आधारित जो समन्वित कृषि प्रणाली को कर रहे हैं। इसमें शुकर पालन का मुख्य उद्देश्य है, और जिससे काफ़ी अच्छी इनकम हो रही है, इनको आमदनी हो रही है। साथ में ये फसलों में धान, गेहूँ, सरसों और सब्जी की खेती करते हैं, और जो क्वालिटी बर्ड्स हैं इनको भी रखते हैं, जिसके कारण इनको एक कुल मिला के काफ़ी अच्छी आमदनी होती है। मैं कहना चाहूँगा कि सबसे अच्छा कि इंटीग्रेटेड फार्मिंग कीजिए। फार्म के साथ में, खेती के साथ में पशुपालन, गाय पालन, बकरी पालन, मुर्गी पालन ये कीजिए। इसी से करते करते अभी इस मुकाम तक पहुँचे हैं कि हमारे इलाके में ईस्ट सिंहभूम, वेस्ट सिंहभूम और आसपास के ज़िलों पर भी, आसपास के स्टेट पर भी इसकी काफ़ी प्रचलन हो गई। मेरे पास अच्छे प्रजाति के शुकर हैं जो कि अच्छे दामों पर बिकते हैं।